সান অফ বেঙ্গল বাংলার খবর আপনাদের সাথে আপনাদের পাশে বিশ্বের অন্যতম শক্তিশালী রেসলার দা গ্রেট খালি এলেন অন্ডাল বিমানবন্দরে নানবাদের একটি অনুষ্ঠানে যোগ দিতে শুক্রবার অন্ডাল বিমানবন্দরে এসে পৌঁছান খালি সকাল থেকে বিমানবন্দর চত্বর ছিল টানটান উত্তেজনা আর উৎসবের আমেজ খালিকে এক নজরে দেখতে ভিড় জমাতে শুরু করেন কুস্তিপ্রেমী থেকে শুরু করে সাধারণ মানুষ বিমান থেকে নামতেই যেন মুহূর্তে বদলে গেল অন্ডালের আকাশ বাতাস বিশাল দেহি খালিকে অভিবাদন জানানোর জন্য উপস্থিত জনতা উল্লাসে ফেটে পড়ে নিরাপত্তার বেষ্টনীর মাঝেই হাসি মুখে হাত নেড়ে অভিবাদন জানান খালি ধন্যবাদের অনুষ্ঠানে যোগ দিতে তার এই আগমন ঘিরে আলাদা উত্তেজনা দেখা যায় শিল্পাঞ্চল জুড়ে আন্তর্জাতিক মঞ্চে ভারতের নাম উজ্জ্বল করা এই তারকার উপস্থিতি যে অনুষ্ঠানের জৌলুস কয়েক গুণ বাড়িয়ে দেবে তা বলাই বাহুল্য ব্যুরো রিপোর্ট সৌরভ বেঙ্গল বাংলার খবর अभी सब मोबाइल है अभी खेला धूला में नहीं जा रहा है सब खेल मोबाइल में बेस्ट है बजुर्ग लोग जो आजकल मोबाइल पे गेम खेलते हैं उनको मैं यही बताना चाहूंगा कि मोबाइल पे गेम ना खेलो फिजिकली गेम खेलो जिससे आपका शरीर फिट रहेगा और स्वस्थ रहेगा और कैमरा मोबाइल से दूर रहना चाहिए बच्चों को बाकी हमारे बच्चे जो फिट रहे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का जो एक सपना है एक गाइडलाइन है जब युवा फिट रहेंगे तभी हमारा एक जो विश्व गुरु भारत तभी बन सकता है सो so, सभी को मैं बताना चाहूंगा कि कल शो है धनबाद में और सब लोग आइये चकदों फटे सर इन फ्यूचर कोई राजनीतिक दल से आप आ, ये करते हैं राजनीति तो कोई नहीं राजनीति का अगर जाना हो तो हम कब के जा, जाते हैं हमारा एक ही सपना और एक ही ड्रीम है कि स्पोर्ट्स को आगे बढ़ाइए स्पोर्ट्स को स्पोर्ट्स पे जोर लाइए राजनीति तो हो ही जानी मतलब राजनीति करने के लिए तो बहुत लोग है तो मैं मेरा तो एक ही सपना है कि अपने जो आ, युवा है उनको स्पोर्ट्स के लिए ऐसे मतलब मोटिवेट करो ओके थैंक यू सर सर सो मैं आई हूँ द ग्रेट खली को रिसीव करने फ्रॉम माइथन स्टील ये जश्न ये जश्न माइथन के लिए रिगार्डिंग है ये रेसलिंग मैच होने वाला है जिसमें द ग्रेट खली सर और पाकर दोनों के बीच में एक रेसलिंग मैच होगा एक दिन चलेगा ये हैं आपका नाम शुभ नाम গ্রেট খালিং ভাবনা শর্মা সন অফ বেঙ্গল বাংলার খবর আপনাদের সাথে আপনাদের পাশে আমরা সর্বদাই রয়েছে সঙ্গে থাকুন দেখতে থাকুন সন অফ বেঙ্গল বাংলার খবর